कि हम देख पा रहे हैं मैम की L5S1 में कंप्रेशन आ गया और कंप्रेशन आने से पूरी डिस्क का स्पेस कम हो गया, 10 mm आ गई है डिस्क और ये प्रोट्रूजन में चली गई है। और मैम को लेटरल रीसस स्टेनोसिस डायग्नोज हुआ है। मैम दर्द आपके एक पैर में जा रहा है? चलने पे दर्द हो रहा है या लेटने पे और बैठने पे भी है? तीनों कंडीशन में दर्द है आपको। एक्सरे देख लेते हैं। ये डिस्क यहाँ से शिफ्ट होके L4 L5 L5S1 कंप्रेस होके कैनाल को पिंच कर रही है और पिंच करने से रेडिएटिंग पेन लेग में आ रहा है। एक्सरे देखें। एक्सरे देखते हैं तो थोड़ा सा सैक्रम टेलबोन जो है वो शिफ्ट हो गया है राइट साइड। जैसे कि हम देख पा रहे हैं इस राइट लिम्ब शॉर्टन है कंपेयर टू लेफ्ट। मैम नेक को राइट साइड कीजिए, दोनों हाथों को साइड में कर लीजिए प्लीज। हाथों को पीछे पीछे, गर्दन को राइट साइड कीजिए। ओके, गर्दन को लेफ्ट तरफ कीजिए। कौन से पैर में दर्द ज़्यादा आता है आपको? किसमें आ रहा है? सैक्रम राइट साइड टिल्टेड है थोड़ा सा, देखिए ड्रॉप में है यहाँ। मैम यहाँ पेन चेक कीजिए, यहाँ पेन है आपको? ये वाला है यहाँ, ये वाला, ये कम है। L4 L5 L5S1 यहाँ, यहाँ कोई पेन नहीं। एक्सरसाइज की वजह से पेन नहीं आ रहा है, जो मसल्स है वो एक्सरसाइज करने नहीं दे रही है। पता नहीं पूरी बॉडी को हो गई। हाँ, तो डिस्क को मूव नहीं होगी, डिस्क मूव नहीं होगी तो फिर वो कंप्रेशन है। बॉडी जितना फ्लेक्सिबल हो उतना हाँ, रिकवर होगा, इतना रिलैक्स रखेंगे। पहले से कम था ना अभी वाला? ढीला छोड़ दो शरीर को, ठीक है। सांस लो मैम, सांस छोड़ो। ओके, सांस लो, सांस छोड़ो, सांस लो, सांस छोड़ो। ओके, सांस लो, सांस छोड़ो। ओके, सांस लो, सांस छोड़ो। सांस लो, सांस छोड़ो। सांस लो, सांस छोड़ो। थोड़ा सा डी ट्रैक कर लेते हैं स्पाइन। सांस लो, सांस छोड़ो। सांस लो, छोड़ो।
सांस लो, छोड़ो। सांस लो, सांस छोड़ो। इस वाले पैर को फोल्ड करो, इसको आगे लाओ, लॉक करो। छोड़ो, सांस लो, सांस छोड़ो, सांस लो, सांस छोड़ो। हाथ में ध्यान रखो, नीला छोड़ो। सांस लो, सांस छोड़ो। गलत है। सांस लो, सांस छोड़ो। दोनों हाथ खोलिए मैम। लॉक के नीचे गर्दन कीजिए, गर्दन ऊपर कीजिए वापस। मेरे हाथ को लॉक कीजिए, पीछे लाइए मेरे हाथ के। हाँ, हाथ को लॉक कीजिए। हाँ, दोनों कोहनी को आगे की तरफ लेके जाइए। सांस लीजिए, सांस छोड़िए। ओके, बस ठीक है। मैम का लो रोटेट का वो भी थोड़ा ठीक है, पोस्चर भी ठीक है। मैम थोड़ा सा वॉक कीजिए प्लीज़। आराम से छोटे छोटे कदम चलिए। बॉडी को थोड़ा ट्विस्ट कीजिए, ऐसे ऊपर ट्विस्ट कीजिए, हल्का सा ट्विस्टिंग कीजिए। बस अब चलिए वापस। पहले से बेटर है? ठीक है। मेरा नाम रचना है और मुझे बैक में पेन हो रहा था। मुझे सेशन के बाद में अच्छा लग रहा है।